एक चिड़िया ने एक खेत में खड़ी फसल के बीज घोंसलाबना कर अंडे दिए। उनसे इसमें आने पर दो बच्चे निकले। चिड़िया दाना चुगने के लिए रोज जंगल जाती। चिबिये रहते थे। चिड़िया लौटती तो बच्चे बहुत होते और उसका लाया चुगा खाते। एक दिन चिड़िया ने देखा बच्चे बहुत डरे हुए। उन्होंने बताया, आज खेत का मालिक आया। वह घर हाथा कि फसल पक्कल बेटों से की कटाई के लिएगा। इस तरह हमारा घोंसला टूट जाएगा, फिर हम कहाँ रहेंगे। चिड़िया बोली, फिक्र मत करो, अभी खेत नहीं कटेगा। अगले दिन सच में कुछ नहीं हुआ और बच्चे बेफिक्र